हेलो स्टूडेंट्स, श्रेष्ठ नवोदय कोचिंग क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम नवोदय विद्यालय की कोचिंग के साथ साथ जैसे नवोदय विद्यालय में क्लासेस लगती है, जैसे बच्चे जो सिलेक्शन हो जाता है तो उसके बाद उन्हें कंपलसरी इंग्लिश हो जाती है। जैसे नवोदय में सिलेक्शन हो जाएगा तो सभी बच्चे नवोदय में चले जाएंगे, तो सभी को लगभग इंग्लिश के लिए बहुत ही मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि हिंदी मीडियम से जाते हैं और अचानक वो इंग्लिश मीडियम में पढ़ना शुरू करते हैं, तो उन्हें बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो ठीक है, इसी को ध्यान में रखते हुए हम इंग्लिश का भी हम साथ में 1 घंटा तक हम साथ में इंग्लिश को भी लेंगे। तो आई होप कि आप सब इस वीडियो में इंग्लिश के भी नॉलेज रखोगे और स्पीकिंग का जो है और राइटिंग का है, स्पीकिंग और राइटिंग दोनों सीखोगे। ठीक है, चलो आज से हम स्टार्ट कर देंगे इंग्लिश पढ़ना और इंग्लिश बोलना। ठीक है, नाउ लेट्स स्टार्ट। ठीक है, सबसे पहले जो इंग्लिश लिखने और इंग्लिश बोलना, ठीक है, और इंग्लिश पढ़ना, तीन चीजें हमारे पास क्या है? राइटिंग, ठीक है, इंग्लिश में क्या क्या है हमारे पास? राइटिंग, ठीक है, नेक्स्ट रीडिंग और स्पीकिंग। ठीक है, राइटिंग, रीडिंग, स्पीकिंग, ये तीनों चीज आपको आएगा तो ही आप क्या करोगे? इंग्लिश सीख सकते हो। हाँ, राइटिंग ठीक है, राइटिंग आप अगर जो आप क्या है इसमें आप पढ़ना सीख जाओगे, ठीक है, रीडिंग करना सीख जाओगे, राइट? तो आप ये सारी चीजें कंप्लीट कर लोगे। और सबसे मेन जो फोकस करेंगे हम रीडिंग और स्पीकिंग। ठीक है, हमें परफेक्ट बोलना नहीं आता, ठीक है, और हमें परफेक्ट लिखना नहीं आता, हमें परफेक्ट पढ़ना नहीं आता। ठीक है, हम कुछ वर्ड को पढ़ते कुछ है, लिखा कुछ होता है, पढ़ते कुछ है। इंग्लिश का काम ही ऐसा होता है कि लिखा कुछ और होता है और उसे पढ़ते कुछ और है। ठीक है, ऑल क्लियर? आप सब पूरी तरह से तैयार हो? है ना? चलो, यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे इंग्लिश के लिए सबसे मेन क्या है, क्या सीखना चाहिए हमको? फर्स्ट ऑफ ऑल क्या सीखेंगे? हम सबसे पहले ये देखेंगे कि इसमें क्या है, लेटर्स क्या है। ठीक है, देख लो लेटर्स। ठीक है, लेटर्स है हमारे पास इंग्लिश बोलना, इंग्लिश लिखना और इंग्लिश पढ़ना। ठीक है, इंग्लिश रीडिंग, इंग्लिश स्पीकिंग और इंग्लिश राइटिंग, तीनों चीज करने के लिए हमें मेन चीज क्या जरूरत रहेगी? सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे मेन इंपॉर्टेंट क्या है? लेटर्स। ठीक है, लेटर्स, अल्फाबेट। ठीक है, हमने अल्फाबेट लिखा ABCDEFGHIJKLMNOPQRSTUVWXYZ, इसको जी भी बोलते हैं। ठीक है, ध्यान रखना। अब यहां पर हमने ये देखा, ठीक है, यहां पर हमने देखा कि हिंदी में क्या हमने देखा? हिंदी में स्वर अलग होते हैं और व्यंजन अलग होते हैं, स्वर अलग और व्यंजन अलग होते हैं। लेकिन यहां पर क्या होता है? जैसे इंग्लिश में स्वर भी उसी में होते हैं, व्यंजन भी उसी में होते हैं, यानी वोवेल्स भी उसी में है और कॉन्सोनेंट भी उसी में है। ठीक है, वोवेल्स को हम निकाल लेंगे, कितने वोवेल्स आएंगे? 5 वोवेल्स यहां पर आपको दिखाया गया है, A, E, I, O, U। सिर्फ इन्हीं वोवेल से आपकी सारी की सारी मात्राएं बन जाएगी। ठीक है, सारी मात्राएं आपकी कंप्लीट हो जाएगी। ऑल क्लियर? ठीक है, यहां पर वोवेल्स ब्लैक वाले हैं और बाकी सब कॉन्सोनेंट है। ठीक है, बाकी क्या है? कॉन्सोनेंट।
ये सब क्या है, कॉन्सोनेंट है। ठीक है, यहां हमने देखा, क्या देखा, लेटर्स। लेटर्स कंप्लीट हो गया, ऑल क्लियर। अब यहां पर आपने देखा वोवेल्स भी देख लिए, और क्या देखे, कॉन्सोनेंट। ठीक है, कॉन्सोनेंट देख लिए, वोवेल्स देख लिए। ये बातें तो आपको क्लियर होगी। नेक्स्ट में जो मेन इंपॉर्टेंट क्या है, इसको क्या बोलेंगे, फोनिक साउंड। ठीक है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, तो यहाँ ध्यान रखना, लेटर, सभी लेटर्स को क्या बोलते हैं हम। ठीक है, तो यहां मैं लिखता जाता हूं, फोनिक साउंड ए, ठीक है, बी, सी, डी, ई, राइट। यहां हम लिखेंगे फोनिक साउंड, यहां पर लिख लेंगे। यहां पर ए को क्या बोलेंगे, ए को क्या बोलेंगे, अ और ए, यस। ठीक है, बी को, सी को, क, स और क, हाँ हाँ, श और क। डी को, द और ड। ये ध्यान रखना, ये मेन है ना। ई को, हाँ, ई और आई नहीं बोलेंगे, ए साउंड निकलता। ठीक है, फिर क्या आ जाएगा हमारा, ई, एफ, एफ। ठीक है, एफ, जी, एच, आई, जे। ठीक है, यहां पर एफ को क्या बोलेंगे, एफ को ह, इसको ग और ज, एच को ह, आई को ई, है ना, और आई, जे को ज बोलेंगे। चलो ठीक है, नेक्स्ट इसको क्या बोलेंगे, फ। साउंड यहाँ पर ये हम ये नहीं देख रहे कि किसको क्या क्या बोलेंगे, यहाँ पर स्पेशल इसका साउंड क्या निकलेगा। यस सर। ठीक है, क्या क्या साउंड निकलता है ये हम देख रहे। यस सर। यहाँ पर देखते हैं हम, यहाँ पर इसका आई निकलता है, इसमें ई निकलता है। ठीक है, यहाँ पर और देखते हैं हम, जे के एल एम एन ओ। ठीक है, अब यहाँ क्या आएगा इसका साउंड, क, ल, म, कमी बेटा, यहाँ ओ। ठीक है, ये आएगा। ठीक है, इसको राइट डाउन कर लो। इस टाइप से आपके ये फोनिक साउंड कंप्लीट होते हैं। ठीक है, क्या है इसमें, बोलना और पढ़ना। ठीक है, स्पीकिंग एंड रीडिंग दोनों इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आप जब तक आप उसको आप क्या करोगे, पढ़ नहीं पाओगे। नहीं नहीं बस, नहीं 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 बस,
जब आप पढ़ना सीखोगे तभी आप बोलना सीख पाओगे, ठीक है, नहीं तो आप बोल नहीं सकते, ठीक है। नाउ यहाँ क्या करेंगे, अगर आप सही से बोलते नहीं हो तो कैसे हो जाएगा, या मान लो आपको इसको बोलना ही नहीं है, पढ़ता ही नहीं आता है, ठीक है, दैट इज क्या है, नो नो नो, स्कूल, स्कूल है, नहीं नहीं नहीं, सचुल है ये तो, सचोल, डबल ओ लग जाता तो क्या हो जाता है, कौन सी मात्रा बन जाती है हमारी, जैसे ओ है, यू है, डबल ओ है, वो चूल आ जाएगा, स्चूल, सचूल, सचूल, ऐसा पढ़ोगे, ऐसा ही पढ़ोगे, ये डिफरेंस है। आप अगर सही से पढ़ नहीं पाओगे तो आप सही से बोल भी नहीं पाओगे, ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे इसको, ठीक है, इसको क्या करेंगे, इसको सही पढ़ने के लिए हमको बहुत सारी चीजें सीखनी पड़ेगी, ठीक है, किस वर्ड, कौन सा वर्ड आ जाने के बाद हम क्या बोलेंगे, ठीक है, तो इसको क्या पढ़ेंगे हम, स्कूल, स्कूल। अब यहाँ पर ना तो ये स्कूल है ना तो कूल है, ठीक है, ओके, ऐसे बहुत सारे वर्ड आएंगे, ठीक है, जहां पर आपको कोई वर्ड ऐसा आएगा जिसको बोलना ही नहीं है, बोलना ही नहीं है, है ना, यहाँ भी, यहाँ पर ठीक है, यहाँ पर इसको, यहाँ पर इसके बाद कोई भी, मतलब इसके बाद कोई भी आपके पास वॉवेल्स आ जाता है तो आपको यहाँ पर इसका जिद होनी है, ठीक है, साउंड है वो क्या बन जाएगा, क बन जाएगा, ठीक है, तो ये सारी चीजें हमको देखनी है। इससे पहले हम क्या देखना पड़ेगा, इससे पहले हमको अल्फाबेट ही देखना होगा, ठीक है, तो कहां तक अल्फाबेट होगा हमारा हुआ, या ओ तक, क्या आएगा आगे, पी, फिर क्यू, आर, एस, टी, ठीक है। अब इसको क्या लिखेंगे, यहां पर प, या क्व, ठीक है, यहाँ र, ये स, ये ट और त, ठीक है, कंप्लीट। नेक्स्ट क्या हो गया, क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई, क्या बोलेंगे इसको, ऊ, ठीक है, और यू, वी और व, डब्ल्यू, व, एक्स, ठीक है, वाई, य, ठीक है, जेड, जी, जेड, जी, ज, ठीक है, इतने साउंड निकलेंगे, ठीक है, हाँ, यस, राइट डाउन, मेमोरी फुल हो गई, मेमोरी फुल हो गई, ओके ओके, कब से नहीं हो रखी थी, नहीं